एक वेक्टर है, इट हैज मल्टीपल क्लोनिंग साइट्स. मेरे जो वाह, जीनोम है उसमें बैम हाई और हिन थ्री जो है, ये दो एंजाइम्स हैं जो जिनकी फ्रिक्वेंसी जीरो है, जो प्रेजेंट नहीं है. सो आई हैव एडेड बैम हाई ऑन 5' एंड एंड हिन थ्री ऑन 3' एंड, क्योंकि ये दोनों मेरे वेक्टर में प्रेजेंट हैं और मतलब इन्हीं साइट्स पे प्रेजेंट हैं. तो और दैट अगर इज ये, अप्रोप्रिएट स्ट्रेटजी। तो इसका ये इसमें ये होगा कि रिस्क ऑफ क्लीवेज मेरा रिड्यूस हो जाएगा जब मैं GOI इंसर्ट करूंगी, बिकॉज इनका इनकी फ्रिक्वेंसी जीरो है फॉर माय GOI. यस, द इंटरनल क्लीवेज ऑफ योर जीन ऑफ इंटरेस्ट दैट विल बी प्रिवेंटेड इन दिस सिनेरियो। आई ओके मीन सर, योर जीओआई विल बी इंटैक्ट एंड स्टेबल। ओके सर, ठीक है, सो रिगार्डिंग एडिशन ऑफ रेस्ट्रिक्शन साइट्स यू हैव टू जस्ट कीप इन माइंड लाइक दिस पॉइंट दैट विच टाइप ऑफ एंजाइम यू हैव टू ऐड थ्रू ठीक है साइट सर, डायरेक्टेड म्यूटाजेनेसिस। हाउ टू ऐड इट दैट वी विल डिस्कस इन द टॉपिक साइट डायरेक्टेड म्यूटाजेनेसिस। ओके सर. ओके, एनी अदर क्वेश्चन? नॉट एट ऑल, एवरीथिंग इज क्लियर? देन कैन वी मूव टू द नेक्स्ट टास्क? यस सर, कोई क्वेश्चन नहीं है तो नेक्स्ट टास्क पे मूव करते हैं। नाउ बेस्ड ऑन सिलेक्शन क्राइटेरिया यू आर सपोज टू हैव द टू ऑब्जेक्टिव्स। वन फॉर वाज द जनरल क्लोनिंग जस्ट फॉर सीक्वेंसिंग एंड द अदर वाज फॉर द एक्सप्रेशन। सो यू हैव गॉन थ्रू द वेक्टर, नाउ यू हैव टू जस्ट मेक अ कंपेरिजन ऑफ द वेक्टर्स बेस्ड ऑन देयर मार्कर्स। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज यूजली सिलेक्शन इज डिपेंडेंट ऑन द मार्कर्स। So you have to enlist the different vectors which are available commercially with the different companies, and then you have to see its markers. You have to you are going to make just comparison based on the markers and insertional activation or inactivation of those markers. Either they allow the insertional activation or inactivation. These are the two things. Clear? सर, आप ये इंसर्शनल एक्टिवेशन और इनएक्टिवेशन को थोड़ा एलेबोरेट करके समझा सकते हैं? बेटा देखें, अब कुछ वेक्टर्स हैं जिनके प्रमोटर मार्कर्स के प्रमोटर रीजन्स में कुछ साइट्स प्रेजेंट हैं दैट व्हेन वी इंसर्ट आवर जीओआई ऑन दोस साइट्स व्हाट हैपन एक्टिविटी ऑफ मार्कर इज बीइंग डिसरप्टेड अपॉन द इंसर्शन ऑफ आवर जीओआई। सो दिस फिनोमेना इज कॉल्ड एज इंसर्शनल इनएक्टिवेशन एंड इट इज नॉट प्रेजेंट अमॉन्ग ऑल द वेक्टर्स। इट इज प्रेजेंट ओनली इन द फ्यू वेक्टर्स। सो यू हैव टू आई मीन दिस इज एन इम्पॉर्टेंट फीचर ऑफ सर्टन वेक्टर्स दैट दे इम्पार्ट द इंसर्शनल एक्टिवेशन फिनोमेना। So you have to just check and note on which markers are present in a certain vector, and do that vector allow the phenomenon of insertional activation or not? Okay, sir. What do you think? Is it necessary to have a look on this? So you can divide your vector. You will be focused just for the easy in case of doing on your plasmid vectors, and you can focus on the journal cloning vectors like PGMT easy cloning, PET easy cloning vector, and you have to see the different type of restriction not restriction site, different type of selection markers which are. When we talk about the selection marker, we can divide the selection markers into three categories. One are the drug resistance markers, which is based on the antibiotic resistance and sensitivity. Second markers, they are called as phenotypic screening. For example, in case of LAG-Z activity, you just screen on the basis of blue white selection. That is also a phenotypic marker. And third one
are the reporter markers. Some reporter markers are those which carry the reporter gene, like GUC-S, or any protein like GFP, green fluorescent protein, RFP, red fluorescent protein. So some vectors, they have built in these type of markers, and some have are formed in such a way that they could be customized for the addition of these type of markers. So you have to enlist these things at the moment, that which type of markers, either they are phenotypic markers, either they are reporter markers in a certain vector, and you have to make a comparative list of maximum vectors, at least 8 to 10 vectors you have to choose, and you have to write the information in the form of a table, like vector 1, suppose this is PBR322, so what is its origin, what is its history of the versions which have been optimized, and which is the current version under practice, which type of markers it contains, and does it allow the insertional inactivation or not. These are the two parameters based on which you have to mark all these vectors, and after knowing this, we will do our next task, that is the very important criteria, selection of a marker of a vector based on its compatibility with the host. Is it clear? Will you be happy to do it, sir? सर यस यस बेटा मैं सुन रहा हूँ जो इंसर्शनल इनएक्टिवेशन है हम सिर्फ रिस्ट्रिक्शन साइट को देख के हमें अंदाजा हो जाएगा कि अगर ये प्रेजेंट है तो अगर ये यूटिलाइज होगा तो इंसर्शनल इनएक्टिवेशन हो जाएगी बेटा जब आप उसका मैप देखेंगे तो इट विल बी वेरी हार्ड टू अंडरस्टैंड डेफिनेटली द प्रिंसिपल इज दैट इफ रिस्ट्रिक्शन साइट लाइज इन द प्रमोटर रीजन ऑफ द मार्कर and they are able to accommodate your foreign GOI. These are the two criteria in principle, not only presence, but it should be able to accommodate your foreign GOI in such a way that it disrupts the promoter activity of that marker. So it is written on in the features of a vector that you are going to use. Suppose jis bhi company ka aap dekhenge, theek hai, usme aap pehle aap zara google kare kaun kaun si companies hain, लाइक थर्मो साइंटिफिक है, ठीक है, इनके प्लास्मिड वेक्टर्स हैं, क्लोनिंग किट है, इसके अलावा इनविट्रोजिन है, ठीक है, न्यू इंग्लैंड बायोलैंड है, प्रोमेगा है, तो इनके जो वेक्टर्स हैं और वेक्टर्स के साथ जो लीफलेट्स दिए हुए हैं, दे कंटेन अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन. उसमें इवन के जो मेजर आपके प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, इट ऑल्सो कंटेन इट्स ट्रबल शूट मैकेनिज्म. तो जरा उन्हें पढ़ें और डिस्कस करें. एक्सक्यूज मी सर. Yes. सर ये सिर्फ प्रोमोटर रीजन पे ही होती है, मतलब ये जो आप इंसर्शनल इवैल्यूएशन का बता रहे हैं, मतलब जस्ट प्रोमोटर को ही डिस्टर्ब करेगा. डेफिनेटली आपका मार्कर इनएक्टिव कब होगा, जब वो एक्सप्रेस नहीं होगा. एंड टू डिस्टर्ब एक्सप्रेशन यू हैव टू डिस्टर्ब द प्रोमोटर रीजन. ठीक हो गया सर. जो आपने मार्कर्स बताए हैं थ्री टाइप्स के, कोई ऐसा वेक्टर हो सकता है हमारे पास जिसके अंदर ये तीनों टाइप के मार्कर्स हों? यस, दैट इज द पॉसिबिलिटी. नेचर बिल्ट इन भी हो सकते हैं एंड यू कैन आल्सो कस्टमाइज. फॉर एग्जांपल इन केस ऑफ पक सीरीज टू मार्कर्स आर प्रेजेंट, वन इज द एंटीबायोटिक रेजिस्टिविटी एंड अदर इज द फिनोटाइपिक. यस सर. One is based on the insertional activation and other is based on insertional inactivation. Inactivation. And second thing, why the phenomenon of insertional inactivation is necessary? ये तो हमें हमारे लिए problematic नहीं है कि inactive कर रहे हैं हम. अगर active होगा तो वो तो बेहतर नहीं है कि हम उसको activity की base पे screening easy हो जाएगी, that our marker is going to work on it. सर मे बी हमारी कंफर्मेशन हो जाएगी इससे. चलें इसे भी जो है ना वो आप देखें, और दैट इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट आई विल डेफिनेटली आस्क इन योर एग्जाम, दैट व्हाई इज इंसर्शनल इनएक्टिवेशन और एक्टिवेशन यूजफुल इन क्लोनिंग एक्सपेरिमेंट्स.
ओके सर, व्हेन आई सिलेक्टेड मतलब मैंने जब एक वेक्टर देखा था एंड आई मतलब यही जिस पेज से देखा था उसके लीफलेट में इंफॉर्मेशन थी, तो उनकी ये जो स्क्रीनिंग होती है बेसिकली ब्लू और वाइट स्क्रीनिंग का एक फिनोमेना उसमें लिखा हुआ था कि इट अलाउज फॉर दैट. तो उसमें जो उसका प्रमोटर था, इट वाज अ लैग जी प्रमोटर, उसकी एक्टिविटी अबॉर्ट हो रही थी, तो उससे फायदा ये हो रहा था. आई थिंक दैट इज इनएक्टिवेशन, आई एम नॉट श्योर अबाउट इट, लेकिन उससे ये फायदा हो रहा था कि इससे ट्रू ट्रांसफॉर्मेट्स की सिलेक्शन को वो इनेबल कर रहा था जो वाइट ब्लॉब्स में दे रहे थे. तो इज दिस द थिंग जो कि मतलब इस वजह से यूजफुल होता है कि हम ट्रू ट्रांसफॉर्मेट्स सेलेक्ट कर लें? यस, देखें हमने ट्रू ट्रांसफॉर्मेट सेलेक्ट कर रहे हैं बेस्ड ऑन इंसर्शनल इनएक्टिवेशन. When LAG-C is inactivated, it is unable to produce the blue color and the colony is whitish. So why? We can also choose some blue color. So how is it useful? Okay. आप बता दें, how can it be useful? बेटा सर्च करें. ठीक है, मैं तो आपको दो चार चीजें बताऊंगा जो दैट यू विल रिमेम्बर व्हेन यू विल सर्च. जब मैंने इसे कहा कि इसको अब हमने वो अप्लाइड अप्लीकेबल साइड पे कोर्स को लेके जाना है, तो उसमें ये जो उसमें प्रॉब्लमेटिक बेस लर्निंग है, ठीक है, सर्च करें एंड जो भी आपकी फाइंडिंग्स हैं वो क्लास में डिस्कस करें. ठीक है, एट द एंड आई विल एड समथिंग इफ रिक्वायर्ड. ओके सर. ओके, सो ट्रबल शूट बेस होना चाहिए ना टास्क. एंड द इम्पॉर्टेंट थिंग आई एम गिविंग यू सम हिंट्स दैट द ब्रोशर दैट यू हैव ऑलरेडी स्टडीड ऑफ दैट कंपनी विच इज गोइंग टू मार्केट अ वेक्टर दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी वेरी इंफॉर्मेटिव. बट यू शुड रीड इट क्रिटिकली फ्रॉम द एप्लीकेशन पॉइंट ऑफ व्यू. ये अगर कोई प्रॉब्लम आएगा या ये मैकेनिज्म जो हो रहा है तो उसका लॉजिक क्या है, व्हाट इज लॉजिक बिहाइंड इट. जब लॉजिक्स की अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी तो देन यू विल बी एबल टू कस्टमाइज दैट वेक्टर. ठीक है, सपोज अगर उसमें इंसर्शनल इनएक्टिवेशन है तो आप उसको एक्टिवेशन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं. बट then you know that why is it necessary to incorporate the phenomena of insertional inactivation in the vectors. Clear? ye teen bacche hi discuss kar rahe hain, Javeria, Sara aur Momal, is it so? Yes, teen bachon ne hi aap question kiye hai na. Yes, so out of 39 baaki 36 ko kya neend aayi hui hai? Excuse me sir. जी सर, जो ये सारा था टास्क जो था ये मैंने पूरा कर लिया हुआ है, तो एक दफा हम आपको भेज दें ताकि आप हमें देख के बता दें कि इसमें हमें कहाँ पे हमने प्रॉब्लम की है. बिल्कुल बेटा, आप अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट के जो दो टास्क चल रहे हैं, वन पर्पस इज जस्ट टू सीक्वेंस इट, यानी क्लोनिंग फॉर सीक्वेंसिंग, एंड द अदर पर्पस इज यू आर गोइंग टू क्लोन इट, चूज अ वेक्टर टू गेट इट्स एक्सप्रेशन इन द सेल. So based on these two tasks, definitely I will collect it when all the components have been completed. मैं आपको at a time एक component दे रहा हूँ, आप उस पर सर्च करते हैं, आप जब ओके करते हैं कि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं नेक्स्ट पे आ जाता हूँ. अब जब आप ओके करेंगे कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मैं आपका नेक्स्ट कंपोनेंट आपको दे दूंगा. ठीक है, तो जब कंप्लीट हो जाएगा आई विल गिव यू अ वन वीक, यू विल कंपाइल ऑल द क्राइटेरिया एंड यू विल सबमिट मी. डेफिनेटली एक असाइनमेंट है ना सर. एक्चुअली मैंने कुछ चीजें कंप्लीट कर ली हुई हैं, लेकिन अभी जो समझ नहीं आ रहा था वो ठीक है या नहीं ना, इस वजह से आपसे कह रहे थे. तो ठीक है, हम दोबारा से करते हैं. देखें, आप क्वेश्चन करें जहां भी आपको कोई डाउट है. ठीक है, जो फील करते हैं इज इट राइट और नॉट, आप क्वेश्चन करें. सारी क्लास का फायदा होगा उसमें, हो सकता है बाकियों के ज़हन में वो पॉइंट ना आ रहा, तो क्लास में डिस्कशन का यही बेनिफिट है. जो वेक्टर सिलेक्शन है सर, हमारा तो अपनी क्राइटेरिया पे करें सर.
हाँ क्राइटेरिया तो जर्नल है ना, पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए हैं, लाइक मार्कर्स है, नाउ आई एम फोकसिंग ऑन द मार्कर्स, और मार्कर्स के साथ मैं लिंक कर रहा हूँ इंसर्शनल एक्टिवेशन एंड इनएक्टिवेशन। लास्ट टाइम हमने जो काम किया था वो जर्नल क्राइटेरिया था के बेस्ड ऑन साइज एंड मार्कर्स, ठीक है, और थर्ड जो था वो कंपैटिबिलिटी था। अब आज के लेक्चर में जो आप नेक्स्ट टास्क है वो हमने मार्कर्स को लेना है, तो उस पहले तो ये देखने के प्लेसमेंट वेक्टर्स कौन कौन से अवेलेबल हैं, उनमें कौन कौन से मार्कर्स हैं, और मार्कर्स के साथ चूंकि दो चीज़ें हैं कि जब हम अपना जीओआई उसमें इंसर्ट करते हैं आइदर इट इज गोइंग टू बी एक्टिवेटेड और इनएक्टिवेटेड, तो आप उसको डिफरेंशिएट करेंगे क्लियरली। देन आफ्टरवर्ड इट्स लास्ट कंपोनेंट विल बी द कंपैटिबिलिटी विद द होस्ट, और जब वो हम इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे इन सब कंपोनेंट्स की, तो फिर कम्युलेटिवली आपको एक जो वो टास्क दे दिया जाएगा कि इस होस्ट में आपने जीन ऑफ इंटरेस्ट को आप इनकॉर्पोरेट करना है, ठीक है। आपका होस्ट तो कोई भी हो सकता है ना जिसमें आपने इनकॉर्पोरेट करना है, क्लोन करना है। होस्ट डिपेंडेंट फैक्टर है, इंडिपेंडेंट फैक्टर है, इंडिपेंडेंट है। योर होल क्लोनिंग स्ट्रेटजी डिपेंडिंग ऑन द होस्ट, अगर कोई चीज होस्ट के साथ इनकम्पेटिबल है देन यू हैव टू कस्टमाइज इट और यू हैव टू रिप्लेस इट विद सम अल्टरनेटिव सोर्स, either it is marker, either it is restriction site, and so on. जी क्लियर है बच्चे? Yes, sir. टफ तो नहीं लग रहा काम? सर थोड़ा मार्कर सिलेक्शन वाला फिर दोबारा समझाइए। सर थोड़ा सा हार्ड है और हमारे लिए नया भी है तो फिर थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है। बेटा रिसर्च और स्टडी तो नई होती है ना, वो टॉपिक है क्या कि जो रेपिटेशन में पढ़ाया जाए, क्या ख्याल है? जी सर बस वही है कि थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है क्योंकि कुछ टर्म्स हैं हमारे लिए तो उनको मतलब पढ़ के समझना डिफिकल्टी तो होती है लेकिन होपफुली हो जाएगा। बेटा आप क्वेश्चन करें, दैट इज व्हाई कि मैं इसको कंपोनेंट्स में सेपरेट कर रहा हूं, ठीक है, लेकिन मैं देख रहा हूं कि सिर्फ यही 4 to 5 पीपल ही इंटरेक्ट कर रहे हैं, अगर सारे उस पे काम करेंगे तो वो डेफिनेटली दे विल बी एबल टू आस्क द क्वेश्चन। जी सर ठीक है, आप एक टास्क को पढ़ें उसके बाद क्वेश्चन करें, ये एक दो बेशक आप 2 घंटे अभी टाइम लें अपना, आई एम हेयर टू टेल यू। ठीक है, अब मुझे लगता है कि बाकी उन्हें पिछला क्राइटेरिया के तहत काम नहीं किया, और मैंने क्वेश्चन वो वाले किया है तो जी, क्या इंटरेस्ट वो लिया था सर। अच्छा जोएब क्या डिफरेंस है व्हेन यू चूज वेक्टर फॉर सीक्वेंसिंग जीन ऑफ इंटरेस्ट जस्ट टू क्लोन फॉर सीक्वेंसिंग पर्पस वर्सेस योर एम इज जस्ट टू गेट एक्सप्रेशन। What will be the difference? Which factor will you consider? जी जोएब नहीं पता सर, बहुत बात की प्रॉपर समझ नहीं आई सर। You are going to choose a vector. Okay, our last task was to choose a vector, select a vector for 2 different objectives. Objective 1 is that you are interested to just clone your gene of interest in that vector just for sequencing. And your other purpose is yes, sir. You are cloning the same gene in certain vector to study its expression. Now these are 2 different tasks. Yes, sir. So what will be your optimum strategy? What is the difference? मेन क्राइटेरिया किसी एक पॉइंट को आप बताएंगे कि क्या डिफरेंस होगा इन दोनों पर्पसेस के लिए जब हम वेक्टर चूज कर रहे हैं। सर वो जो बेटा एक मिनट लेट कंप्लीट सोहेब।
सर जीन ऑफ इंटरेस्ट जो हम लेंगे सर, फिर वो जो प्लाज्मिक डेटर हम सेलेक्ट करेंगे उसमें जो हम इंसर्शन करेंगे। कौन सा क्राइटेरिया होगा जिसके बेस पे आपने, यानी कौन सा फैक्टर होगा दैट यू हैव टू कीप इन माइंड जिसमें वेरिएशन आ सकती है फॉर दीज टू ऑब्जेक्टिव्स? जी बेटा, एनीवन इन द क्लास? सर आपने कहा था कि क्लोनिंग साइट्स देखेंगे हम, जो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम हमारे जीओआई में प्रेजेंट नहीं होंगे वो हम देखेंगे इफ दे आर प्रेजेंट इन द वेक्टर टू अवॉइड द रिस्क ऑफ इंटरनल क्लीवेज व्हेन वी गो फॉर द इंसर्शन ऑफ दिस। इज फॉर व्हाट, फॉर व्हिच ऑब्जेक्टिव? फॉर द क्लोनिंग सर, फॉर एक्सप्रेशन। क्लोनिंग तो दोनों में इन्वॉल्व है सर, वो दूसरा सर सीक्वेंसिंग वाले नहीं, एक्सप्रेशन के लिए। यस, एक्सप्रेशन। सो सिंपली फॉर एक्सप्रेशन वी हैव टू, अब इसका आंसर कैसे देना है? फॉर एक्सप्रेशन पर्पस वी हैव टू कीप आवर जीन ऑफ इंटरेस्ट इंटैक्ट, सो वी विल चूज दोज रेस्ट्रिक्शन साइट्स व्हिच आर नॉट प्रेजेंट इंटरनली इन द जीन ऑफ इंटरेस्ट। प्रेजेंट तो होंगी वो, अगर साइट्स प्रेजेंट ही नहीं है उसके एंड्स पे तो वो तो उसमें जाके इंसर्ट ही नहीं होगा ना, स्टिकी एंड्स ही नहीं होंगे। प्रेजेंस हो लेकिन दैट शुड नॉट बी प्रेजेंट इंटरनली, सिर्फ वो एडिशनली ओवरहैंग्स हो जो हम थ्रू म्यूटोजेनेसिस ऐड करते हैं। दिस इज फॉर द एक्सप्रेशन स्टडीज एंड अदरवाइज जस्ट फॉर सिक्वेंसिंग वी कैन कंप्रोमाइज ऑन द रेस्ट्रिक्शन साइट्स इवन दे आर प्रेजेंट इनसाइड आवर जीन ऑफ इंटरेस्ट बिकॉज the intactness of the gene is not a mandatory requirement. Yes sir. Ji, have you got it? Yes sir. Yes sir. So, beta, iski dekhen ki bachchi kiya hua hai unko pata chal gaya. Ji सर, SHR प्रोटीन का मैंने किया हुआ है, स्ट्रेप्टोकोकस 5 जीन्स का, उसका MPK10 वाला है और XBL वाला, तो वो मैं आपको हेलो सर आप समझा दे फिर थोड़ा क्या होगा सर ये SHR वाला मैंने किया हुआ है, स्ट्रेप्टोकोकस 5 जीन्स वाला, MPK10 प्लाज्मिक वेक्टर मैंने चूज किया है उसके लिए। अच्छा, तो सर मैं वो आपसे शेयर कर लूंगा, उसमें आप फिर जरा अगर समझा दे फिर कुछ ना कुछ ट्राई तो की है। ठीक है, उसमें क्या चीज समझाऊंगा? आप क्वेश्चन पूछें, क्या आपके यानी आपने वेक्टर क्यों चूज किया सर? ये सर जो उसका जो जीन ऑफ इंटरेस्ट का जो आपने अभी क्राइटेरिया बताया तो हाँ। वो जीन ऑफ इंटरेस्ट में जो उसकी प्रेजेंस होगी वो हमारे प्लाज्मिड वेक्टर में होगी, तो उसके बेसिस पर मैंने वो चूज किया हुआ है XBL। यानी आप फॉर एग्जांपल रेस्ट्रिक्शन साइट्स हैं, तो रेस्ट्रिक्शन साइट्स को कैसे इंटरप्रेट किया? देखें आपको मैं कहता हूं कि आप फॉर एग्जांपल कभी खरबूजे खरीदे हैं? नहीं सर। मैं आपसे कहता हूं खरबूजा जो है ना वो ज्यादा बड़ा भी ना हो और कड़वा भी ना हो, यानी दो ट्रेड्स में आपको देता हूँ, एक साइज और दूसरा जो है कभी खरीदे ही नहीं है, तो मैं आपको क्या एग्जाम्पल दूं? चले मैं आपसे ये कहता हूँ कि आपने कुछ सर इसके उसके दो क्राइटेरिया, एक साइज है और दूसरा उसका टेस्ट है। ठीक है, अब साइज की बेस पे अगर आपसे कोई पूछेगा तो आपके पास क्या कैटेगरीज हैं? वेरी टू द पॉइंट, आप कहें साइज कौन सा लेना है, एक आप माइंड में डिफाइन करेंगे ना कि साइज समाल या लार्ज, और टेस्ट में उसका जो भी है बिटर है स्वीट है एनीथिंग एक्स्ट्रा वो लिखेंगे। तो सेम बेटा आपको जाके आप उसी जीन के लिए स्टेफेलोकोकस के व्हाटएवर प्रोटीन जो भी है यू आर गोइंग टू चूज अ वेक्टर, और वेक्टर की सिलेक्शन में कौन-कौन से पॉइंट्स हैं, उसकी अकोमोडेशन कैपेसिटी है, ठीक है, हर वेक्टर वो देखेंगे, दूसरे नंबर पे कौन सा है उसके मार्कर्स हैं, ठीक है, सिलेक्शन मार्कर्स हैं और रेस्ट्रिक्शन साइट्स हैं बल्कि एसोसिएटेड विद इट, दूसरे नंबर पे रेस्ट्रिक्शन साइट्स हैं। तो आप सिंपली आपका आंसर होना चाहिए कि कौन सा क्राइटेरिया है जो वेरी करता है इन दो में, दैट इज रेस्ट्रिक्शन साइट। यस सर, कि एक्सप्रेशन के लिए रेस्ट्रिक्शन साइट्स पे हम कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते कि वो इंटरनली प्रेजेंट हो, लेकिन जनरल सीक्वेंसिंग के लिए जो क्लोनिंग कर रहे हैं उसमें वी कैन कॉम्प्रोमाइज। यस सर,
ठीक है। इसी तरह मार्कर्स हैं, तो मार्कर्स तीन तरह के हैं, उसमें फिनोटिपिक हैं, ड्रग रेजिस्टेंस हैं। ड्रग रेजिस्टिविटी भी बेसिकली फिनोटिपिक के साथ ही लिंक है कि आप फिनोटिपिकली देखते हैं कि उसमें रेजिस्टेंस है या नहीं। और इसके अलावा रिपोर्टर जीन्स हैं, रिपोर्टर सर ये एंजाइम सिलेक्शन में नहीं आ जाएगा सर, हम मतलब ये प्रॉपर्टी तो एंजाइम सिलेक्शन से भी कंट्रोल कर सकते हैं सर। कौन सी प्रॉपर्टी? जो रेस्ट्रिक्शन साइट्स सर के ये रेस्ट्रिक्शन साइट्स हमें कौन कौन से चाहिए तो हम एंजाइम भी चेंज कर सकते हैं सर। डेफिनेटली देखें एंजाइम्स फिर उसमें डिपेंडेंट फैक्टर है। जब आपको रेस्ट्रिक्शन साइट्स का पता होगा तो आप उन्हीं के कंपैटिबल एंजाइम चूज करेंगे। एंजाइम्स में हमने क्या पढ़ा था कि एंजाइम्स आर रिकॉग्नाइज्ड, उनकी जितनी भी क्लासिफिकेशन है, जो भी चीजें हैं, वो किस बेस पे, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की, दैट इज बेस्ड ऑन रेस्ट्रिक्शन साइट्स। तो इसमें भी जो आपके पास बेसिक क्राइटेरिया है, दैट इज बेसिकली रेस्ट्रिक्शन साइट्स। व्हेन वी टॉक अबाउट रेस्ट्रिक्शन साइट, देन अकॉर्डिंगली वही एंजाइम्स हम चूज करेंगे। और वेक्टर में सम टाइम रेस्ट्रिक्शन साइट्स को क्लोनिक साइट्स भी कहते हैं। सो क्लोनिक साइट, रेस्ट्रिक्शन साइट, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, दीज आर लिंक्ड विद ईच अदर, रादर दे आर द सेम थिंग। सर उसमें रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की स्टिकी एंड्स और ब्लंट एंड्स को भी कंसीडर करेंगे कि नहीं? देखें वो एक अलग चीज है, बस आपकी साइट जो है ना वो होनी चाहिए उसकी जाके। फिलहाल जो ऑब्जेक्टिव है वो उसकी साइट आपकी होनी चाहिए ऑन द एंड्स, चाहे वो स्टिकी क्रिएट कर रहा है या ब्लंट कर रहा है, ठीक है। yes, क्योंकि अगर उसको भी डाल देंगे तो इस स्टेज पे आप लोग काफी कंफ्यूज हो जाएंगे। जब ये प्राइमरी क्राइटेरिया आपको डिफाइन होगा ना, समझ आ जाएगा, तो फिर इस पे ग्रिप होगी, तो आगे आप फर्दर जो है वो उसको कस्टमाइज कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा अब नेक्स्ट जो बात हो रही थी मार्कर्स की, तो मार्कर्स जनरली फिनोटिपिक हैं, ड्रग रेजिस्टिविटी हैं और रिपोर्टर हैं। रिपोर्टर मार्कर्स क्या होते हैं कि जिसमें हम कोई वो स्पेसिफिक प्रोटीन या प्रोडक्ट जो है वो प्रोड्यूस होता है, लाइक फ्लोरिसेंट प्रोटीन है तो वो ग्रीन फ्लोरिसेंट प्रोटीन प्रोड्यूस होती है, रेड फ्लोरिसेंट प्रोटीन प्रोड्यूस होती है। इस तरह गस मार्कर है, ल्यूसीफ्रेज मार्कर है कि जिसमें एक लाइट जो है वो प्रोड्यूस होती है, तो ये सारे रिपोर्टर मार्कर्स हैं, ठीक है। एंड बेस्ड ऑन दीज रिपोर्टर मार्कर्स देर आर आल्सो सर्टन वैक्टर्स विच आर इनेबल्ड विद द सुइसाइडल प्रॉपर्टी, कि वो प्रोटीन्स इनकोड करते हैं कि अगर वो उसमें प्रोटीन इनकोड हो जाएगी तो जो क्लोन है वो उसकी डेथ हो जाएगी, सुइसाइडल वैक्टर्स। स्पेशली जो पक सीरीज वैक्टर्स हैं, सॉरी उसमें है टोपो क्लोनिंग टेक्नोलॉजी है, टोपो किट्स, टोपो बेस्ड, तो उसमें फास्ट लाइगेशन है और ये सारे जो है वो क्विक सिलेक्शन है और एफिशिएंट सिलेक्शन है, जिसमें उन्होंने सुइसाइडल वेक्टर यूज़ किए हुए हैं। और सुइसाइडल वेक्टर को जब आप लिंक करेंगे विद द इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, आर यू फॉलोइंग माय पॉइंट, कि जब एक वेक्टर लाइगेट करेगा देन व्हाट विल हैपन, इट विल इनकोड सर्टन प्रोटीन विच इज टॉक्सिक एंड विच विल कॉज द डेथ ऑफ यूर टारगेटेड ऑर्गेनिज्म जो होस्ट होगा। नाउ इफ यू कस्टमाइज दिस वैक्टर इन सच अ वे दैट इट इम्पॉर्ट्स द फिनोमेना ऑफ इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, के जैसे ही आपका जी ओ आई एस में इंसल्ट होगा तो क्या होगा, आपका जो वैक्टर है उसमें जो वो टॉक्सिक प्रोटीन की फॉर्मेशन है वो इनएक्टिव हो जाएगी, तो रिजल्टेंटली वो ऑर्गेनिज्म, वो रिकम्बिनेंट जिसमें वाकई आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट प्रॉपर डायरेक्शन में इंसल्ट हो चुका है, दैट विल सर्वाइव एंड अदर विल डाई। तो इसमें ज्यादा प्रिसाइज सिलेक्शन हो गई ना, कि आपकी प्लेट पे कॉलोनी अपीयर ही वही हो रही है दैट कंटेन्स योर जीन ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। तो ये सारे मार्कर्स हैं, मैंने आपको कंपनीज के भी नाम बता दिए, अब उन सब के आपने ना ब्रोशर जो है वो डाउनलोड करने हैं, उनको पढ़ना है, और एक कॉम्प्रिहेंसिव सी स्टेटमेंट जो मैंने टास्क दिया है बेस्ड ऑन मार्कर्स, ठीक है, वो आपने बनानी है समरी से टेबल की फॉर्म में, कि पहला वेक्टर ये है, उसकी कंपनी ये है, उसके ये मार्कर्स हैं, और उसमें फिनोमेना ऑफ इंसर्शनल एक्टिवेशन है या इनएक्टिवेशन है, या दोनों है तो कौन सा मार्कर जो है वो एक्टिव रहेगा अपॉन इंसर्शन ऑफ योर जी ओ आई और कौन सा इनएक्टिव हो जाएगा। टास्क समझ आई है? यस सर। गुड मानूर, सॉरी मैमूना। यस सर।
चलें आप इसे करेंगे हैप्पीली? यस सर। चलें इसे आज करें, थोड़ा सा सर्च करें और उसमें जो जो डिफिकल्टीज आती हैं हम उसे कल की क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है? यस सर, ठीक है। ओके सर। ओके अल्लाह हाफिज़। और जिस तरह मैं आपको ओपन क्विज़